Morning friends, next topic is going to be the trigonometric equation and in equation also. So, jab kabhi inequality form mein agar trigonometric ratio ko de rakha ho, that is involving more than trigonometric ratio, that is known as the trigonometric inequation. Or agar suppose simply equal sign ke saath mein attached hai, do ek ya ek se jyada trigonometric ratios involved hai, trigonometric functions bol sakte hai, right? So that is known as the trigonometric equation. तो देखिए पहले डेफिनेशन होती है, सिंपल डेफिनेशन है ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन. सो दैट मींस इक्वेशन इक्वेशन इन्वॉल्विंग इन्वॉल्विंग वन वन और मोर ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस. Functions is called trigonometric equation, right? So is called trigonometric equation. तो definition तो देखिए बहुत simple है. Trigonometric equation किस तरह की हो सकती है? So कोई भी मतलब लिख दे, मान लीजिए sin x लिखे plus 1 by root 2 cos x equals to 3. कोई भी इक्वेशन है, दिस इज इन्वॉल्विंग द टू ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोस, राइट? टू फंक्शंस साइन एक्स कॉस एक्स इन्वॉल्वड है, इक्वल्स टू 3 दिया हुआ है इसने, और आप चेक कर सकते हैं. बट सपोज करो मैं इसको, ये गलत हो जाएगा क्योंकि दोनों की मैक्सिमम वैल्यूज तक अटैच नहीं होगी एंड इट इज गिवन सपोज 3/4. सो वी कैन राइट दिस इक्वेशन, ये वैल्यू देगा आपको, ठीक है? या किसी भी तरह से लिखा हो, 10x इक्वल्स टू रूट 3 लिखा हो, और इट कैन बी द means sec square x plus 2 4 by 3, it can be any number, right? So this is possible. This is also a trigonometric equation, ये भी हो जाती है. और main point देखिए इसमें ये आता है कि जितने भी graph हैं 6 trigonometric ratios हैं, अगर आप उसको equals to कोई constant value देते हैं या equal to 0 देते हैं, it means you are writing the equation. और पीरियडिक होने की वजह से, कोई भी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है पीरियडिक होने की वजह से उसमें बहुत सारे सॉल्यूशंस मिलते हैं एंड दैट इज नोन एज अ जनरल सॉल्यूशन. सो देयर आर टू टाइप ऑफ सॉल्यूशंस आल्सो, राइट? तो एक तो होता है प्रिंसिपल सॉल्यूशन एंड सेकंड वन इज नोन एज अ जनरल सॉल्यूशन. तो डिपेंड करता है कि अगर आपको रेस्ट्रिक्टेड डोमेन में इंटरवल देके अगर आप सॉल्यूशन पूछता है वो, तो आप उसी इंटरवल में आप बताएंगे. और इफ इट इज गिवन that find the principal solution, so principal solution hamesha jo hoga, that is in between the interval 0 to 2 pi. So 0 se 2 pi ke beech mein wo particular value hai equation ki jo de rakhi hai, wo value kin angles pe mil rahi hai, that is the main point, right? So wo solution hame banana hota hai. To dekhiye isme jo hai solution, hum jisko bolenge solution of trigonometric equation, right? So there are two ways to write the solutions. First कौन सा है? First ये है कि principal solution है. First one is a principal solution and second one is a general solution, right? अब देखिए जनरल सॉल्यूशन अगर है, प्रिंसिपल सॉल्यूशन है फर्स्ट, तो वो कब किस तरह का सॉल्यूशन होगा? व्हेन व्हेन वैल्यू ऑफ वेरिएबल मींस थीटा, नॉर्मली एंगल ही चलता है वेरिएबल. सो व्हेन द वैल्यू ऑफ वेरिएबल इज कैलकुलेटेड between interval theta belongs to, ये theta ही variable हमने लिख दिया, x भी हो जाता है कई बार 0 to 2 pi. So when you are seeking the solution, जब आप solution निकाल रहे हो 0 से 2 pi के बीच में, that particular solution is known as the principal solution. और जब आप उसको general way में solve कर रहे हैं, then it is known as the general solution. हम मान लीजिए general solution कब होगा? It can be infinite, means infinite number of solutions are possible. Infinite
number of solutions possible. Reason kya hai? Because trigonometric functions, metric functions are periodic functions. बेसिकली बिकॉज ऑल आर द पीरियडिक फंक्शंस. अगर मान लीजिए मैं साइन एक्स इक्व टू वन बाई टू लिख दूं, यहाँ पे जनरल सॉल्यूशन की बात कर रहे हैं, साइन एक्स इक्व टू वन बाई थ्री अगर हम लिख देते हैं, वन बाई थ्री लिखते हैं और सॉल्यूशन पूछे जाएंगे कितने सॉल्यूशन पॉसिबल होंगे. सो साइन एक्स में आप ये वैल्यू प्लेस करेंगे, राइट, दिस इज द साइन एक्स ग्राफ एंड सी जो वैल्यू है पर्टिकुलर वन वैल्यू यहाँ मैक्सिमम वैल्यू अटेंड करता है. This is the 0 minus 1 value लेगा. तो 1 by 3 height पे, 1 by 3 height पे आपको बहुत सारी values मिलने वाली हैं. So this is the 1 by 3 height. Let's suppose यहाँ तक होगी, around इतनी मान लेते हैं, ठीक है? So when you go, so you will get the many angles. आपको angle number 1 मिल रहा है, angle number 2 मिल रहा है, angle number 3, 4 and पीछे भी जाएंगे तो आपको there are so many angles. These all angles are at the 1 by 3 height. So, particular उस solution को लिखने के लिए एक general method है and that is given as the general solution, right? तो वो उसको in terms of n हम उसको define करते हैं और वो जो general solution है and that can be infinite number of possibility because all the trigonometric functions are periodic, right? तो अब देखिए इसके बाद भी हम लिखेंगे next we are going to take the general solutions. General solutions में भी बहुत cases हैं. We can say that trigonometric graph हमें पता है सारे. So if all the values are zero, sin x equals to zero, sin theta equals to zero, cos theta equals to zero, tan theta zero and cot theta equals to zero, sec theta जीरो होता नहीं है, कोसेक थीटा जीरो होता नहीं है. सो देर आर द डिफरेंट केसेस फॉर जनरल सॉल्यूशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन. राइट, दीज आर द डिफरेंट केसेस. हम फर्स्ट केस ले रहे हैं, केस वन उसको लेंगे जिसमें कि सारी वैल्यूज जीरो की बात करते हैं, लाइक साइन थीटा इक्वल्स टू जीरो हो, कॉस थीटा इक्वल्स टू जीरो हो, टेन थीटा इक्वल्स टू जीरो हो और कॉट थीटा इक्वल्स टू जीरो हो. मान लीजिए सेक थीटा इक्वल्स टू जीरो हो और कॉसेक थीटा इक्वल्स टू जीरो हो. These are the six values which are going to be equals to zero. और solution आपको चाहिए. तो देखिए ये जो general solution लेना है, तो sin x का हमने graph अभी बनाया था. So we know the graph of sin x. Sin theta बोल लीजिए यहाँ पे, अभी आपने variable theta attach कर दिया. तो zero pi, two pi, three pi, इन सभी angles पे zero हो रहा है, minus pi, minus two pi, right? So general solution हम इसका attach करेंगे first का. So that is मैं यहाँ पे जनरल सॉल्यूशन सबके लिखते जाऊंगा. ओके राइट, आई हैव टू राइट डाउन हियर. सो साइन थीटा फर्स्ट केस, साइन थीटा इक्वल्स जीरो, राइट, इफ थीटा बिलोंग्स टू थीटा. सो दैट थीटा, थीटा यहाँ पे एंगल जीरो आया, पाई आया, टू पाई, थ्री पाई, इन सभी एंगल्स पे वैल्यू जीरो है. सो जनरलाइज्ड एंगल अगर हम लिखना चाहें, सो थीटा belongs to n pi हो जाएगा. theta equals to n pi लिख लीजिए, theta equals to n pi, where n belongs to some real number, right? It can be integer, sorry, it can be n belongs to any integer, right? 1 pi, 2 pi, 3 pi और minus pi, minus 2 pi, minus 3 pi, उन्हीं सभी angles पे 0 होगा. second जो हम discuss करना चाह रहे हैं, that is the cos theta equals to 0. तो cos theta का simply graph, ग्राफ अगर मालूम है तो आप सारी वैल्यू यहीं से चेक कर सकते हैं. ड्रॉ द ग्राफ ऑफ कॉस थीटा. सो दिस इज द ग्राफ, राइट, एंड वी सी दैट एट द पाई बाय टू एंगल, थ्री पाई बाय टू एंगल,
फाइव पाई बाई टू एंगल, पीछे जाएंगे तो माइनस पाई बाई टू, माइनस थ्री पाई बाई टू, इन सभी एंगल्स पे इसकी वैल्यू जीरो आ रही है। एट द वन पाई बाई टू, थ्री पाई बाई टू, फाइव पाई बाई टू। सो पाई बाई टू का अगर हम देखें, पाई बाई टू का मल्टीपल अगर देखें तो ऑड नंबर है, सो ऑड मल्टीपल ऑफ पाई बाई टू, एट द ऑल ऑड मल्टीपल ऑफ पाई बाई टू इट इज गिविंग द वैल्यू जीरो। तो इसका जनरल सॉल्यूशन हम लिखेंगे, इफ थीटा इक्वल्स टू टू एन प्लस वन पाई बाई टू, दिस इज द ऑड मल्टीपल ऑफ पाई बाई टू, एन बिलोंग्स टू जेड, राइट। थर्ड इज गोइंग टू बी द टेन थीटा इक्वल्स टू जीरो। टेन थीटा अगर जीरो है तो सॉल्यूशन देखना है, एंड सिंपली विल गोइंग थ्रू द ग्राफ। ग्राफ में ये देख रहे हैं कि टेन थीटा की वैल्यू जीरो कब मिल रही है, राइट। तो टेन थीटा का ग्राफ देखिए आप, ये वैल्यू आती है जीरो एंड इट इज एट द पाई बाई टू। सेकेंड जो ग्राफ बनेगा, फ्लैप इसका इस तरह से चलता है, पाई बाई टू पाई, एंड दैट इज द थ्री पाई बाई टू। पीछे जाएंगे तो आपको साइन इसका, टेन एक्स टेन थीटा का ग्राफ जो है इस तरह का आता है। सो इट इज गिविंग द वैल्यू जीरो पाई, और फिर नेक्स्ट जो वैल्यू जीरो मिलेगी दैट इज एट द टू पाई, राइट। थ्री पाई बाई टू, देन इट इज टू पाई। सो बस यहीं से हमें जनरलाइजेशन मिल जाएगा, राइट। वेन वी नो द टू थ्री एंगल्स, वेन द वैल्यू जीरो, तो फिर आप उसको जनरलाइज कर दीजिए। टेन थीटा वैल्यू जीरो मिल रही है जीरो पे, पाई पे, टू पाई पे, थ्री पाई पे, एंड यू कैन कॉल इट एज एन पाई। सो दिस इज इफ थीटा इक्वल्स टू एन पाई, राइट, वेयर एन बिलोंग्स टू इंटीजर। तो मतलब जो साइन थीटा जीरो का सॉल्यूशन था, वही टेन थीटा जीरो का भी मिल रहा है। उसके बाद है नेक्स्ट कॉट थीटा इक्वल टू जीरो। तो आपको सिंपली ग्राफ बना के उसको देख लेना है कि कहाँ पे वो वैल्यू जीरो मिल रही है, एंड यू कैन ग्राफ ड्रॉ द ग्राफ फर्स्ट। सो दिस इज द ग्राफ ऑफ टेन है, टेन सॉरी कॉट, कॉट का ग्राफ है ये, कॉट एक्स, जीरो पाई एंड दिस इज टू पाई। नाउ दिस इज एट जीरो एट द पाई बाई टू, थ्री पाई बाई टू, एंड बैकवर्ड पीछे भी अगर हम लेंगे तो ये एंगल आता है, दिस इज एट द माइनस पाई बाई टू, एंड यू कैन ड्रॉ द ग्राफ माइनस पाई बाई टू, माइनस थ्री पाई बाई टू, राइट। एट दीज एंगल्स दिस इज गोइंग टू बी जीरो। जो कॉट कॉटेक्स का ग्राफ आपने ड्रॉ किया, एंड यू सी दैट एट द पाई बाई टू इट इज जीरो, थ्री पाई बाई टू जीरो, फाइव पाई बाई टू पे जीरो मिलेगा, तो इट मीन्स एट द ऑड मल्टीपल ऑफ पाई बाई टू। बिल्कुल जैसा कॉस थीटा का जीरो सॉल्यूशन बनाया था, तो उसी तरह का सॉल्यूशन इसका भी होगा। सो कॉट थीटा इक्वल्स टू जीरो इफ, नाउ थीटा इज इक्वल्स टू टू एन प्लस वन पाई बाई टू, ऑड मल्टीपल ऑफ पाई बाई टू। बिल्कुल ग्राफ से देख के आप उसको बता सकते हैं आराम से, ठीक है। ग्राफ अगर आपको, ग्राफ सबको मालूम होते हैं, ग्राफ सबको पता ही है, तो ऐसा लिख सकते हैं, ठीक है। फोर्थ ये हो गया। उसके बाद नेक्स्ट है sec theta इक्वल टू जीरो एंड cosec theta इक्वल टू जीरो। तो उसके लिए मुझे ग्राफ बनाना पड़ेगा। आपको ये पॉइंट ये है कि sec theta की वैल्यू कभी जीरो होती नहीं है, राइट। जो sec theta का ग्राफ है उसका देखिए पोजीशन क्या रहता है, बिकॉज sec theta ग्राफ इज लाइक दिस, ये ग्राफ बनता है, और थोड़ा मैं छोटा बना रहा हूँ ग्राफ। पीछे नीचे जाएंगे तो ये फ्लैप, हाफ फ्लैप यहाँ पे आएगा, एंड दिस इज जीरो पाई बाई टू, दिस इज पाई, थ्री पाई बाई टू, और यहाँ से ग्राफ ब्रेक होके, इससे ब्रेक होने के बाद में इधर आएगा नीचे, राइट। एंड आफ्टर दिस द ग्राफ गोज लाइक दिस, राइट। दिस इज जीरो डिग्री, माइनस पाई बाई टू, देन माइनस पाई, माइनस थ्री पाई बाई टू, लाइकवाइज, राइट। सो दिस पॉइंट इज, दिस पर्टिकुलर पॉइंट इज जीरो माइनस वन, और यहाँ जो कोऑर्डिनेट है वो जीरो वन है। तो देखिए बिटवीन माइनस वन एंड वन ग्राफ ही नहीं है। जब ग्राफ नहीं है तो अगर हम sec थीटा जीरो लिख के सॉल्यूशन की बात करें, तो इसका मतलब हमें ये बोलना पड़ेगा कि sec थीटा जीरो नहीं है, सो देर इज नो सॉल्यूशन, राइट। सो sec थीटा, नेक्स्ट जो फाइव नंबर है, अगर वो लिख दे आपको sec थीटा इक्वल टू जीरो का सॉल्यूशन बताइए, सो यू हैव टू राइट द नो सॉल्यूशन। यू नोज दैट sec थीटा की वैल्यू जो है ग्रेटर देन वन होती है, रेंज और माइनस वन से नीचे होती है,
सो अगर sec थीटा की वैल्यू 1 और ग्रेटर देन 1 के बारे में कोई भी वैल्यू दे और पूछे, देन वी कैन टेल अबाउट इट, राइट। और या फिर -1 से नीचे कोई वैल्यू दे दे sec थीटा की और उसके बारे में पूछे कि फाइंड द जनरल सॉल्यूशन, दैट वी कैन गिव। बट इफ sec थीटा इज जीरो गिवन, तो जीरो जब ग्राफ ही नहीं बनता यहाँ पे, तो हम किस तरह से बता सकते हैं सॉल्यूशन उसका, राइट। sec थीटा का जो ग्राफ है वो आपको मिलेगा 1 से ऊपर, -1 से नीचे, राइट। सो देर इज नो सॉल्यूशन। एंड सिमिलर इज विद द cosec थीटा। तो देखिए थोड़ा फास्ट हम कवर कर ले। sec 6 नंबर इज cosec थीटा इक्वल टू 0 का सॉल्यूशन चाहिए। और मैंने आपको बताया था कि जो ग्राफ है सेम ग्राफ, चलिए मैं दूसरा ग्राफ बना दूं। cosec थीटा और sec थीटा के दोनों के ग्राफ का शेप एक ही है, बट cosec थीटा स्टार्ट्स फ्रॉम द जीरो, जो सेमी सर्कुलर पार्ट, सेमी इस तरह की आप जो बनाते हैं पार्ट, दैट स्टार्ट फ्रॉम द जीरो और यहाँ से ब्रेक हुआ, फिर दूसरा पार्ट इधर से आप स्टार्ट कर दीजिए, फिर इधर से टूटा यहाँ पे बनेगा, राइट। और इस तरफ भी जो है यहाँ से ब्रेक हुआ तो इस तरफ जाएगा, जो माउथ टर्न डाउनवर्ड, देन माउथ टर्न्स अपवर्ड, देन डाउनवर्ड, देन अपवर्ड, इस तरह से। इस तरफ डाउनवर्ड है, देन दिस साइड इज अगेन अपवर्ड, राइट। और इनके एंगल मेंशन कर देते हैं, दिस इज जीरो, देन दिस इज पाई। याद रखिए कि हाफ फ्लैप जो है ये वो जीरो से पाई के बीच में है, 2 पाई है, पीछे जाएंगे -पाई, -2 पाई हुआ, राइट। तो अगेन द सेम पॉइंट, तो ये वैल्यू जो है 0 1 कोऑर्डिनेट है यहाँ पे, जीरो के अगेंस्ट यहाँ पे देख रहे हैं वाई एक्सिस पे, ठीक है। सो दिस इज 0 0, ऑरिजिन इज देयर, एंड दिस कोऑर्डिनेट इज 0 -1, राइट। तो 0 -1 अगर ये है तो अगेन द सेम पॉइंट इज देयर, 1 से ऊपर इसका ग्राफ होता है, -1 से नीचे ग्राफ, सॉरी दिस इज -1 टू नीचे होगा ग्राफ, ठीक है। सो बिलो -1 एंड अबव 1 देयर इज अ ग्राफ। व्हेन यू राइट द कोसेक थीटा इक्वल्स टू 0, यू हैव टू राइट डाउन दैट कोसेक थीटा इज जीरो, हैज अ नो सॉल्यूशन, राइट। तो इसमें सॉल्यूशन जो है वापस नहीं मिलेगा, एंड इट इज नो सॉल्यूशन, राइट। अब देखिए ये हमने केस 1 कवर किया। केस 2 में साइन थीटा जब कोई कांस्टेंट वैल्यू इक्वल दी होती है, सो दैट इज द साइन थीटा इक्वल टू सम कांस्टेंट वैल्यू, कोसेक थीटा कांस्टेंट, सो दैट विल टेक द इन सेकेंड केस, और थर्ड केस होगा स्क्वायर्ड वाले फॉर्म में, एंड देन विल कम टू द क्वेश्चंस। तो अभी पहले ये केस 1 हुआ, देन इन द नेक्स्ट वीडियो आई एम गोइंग टू टेक द केस 2 एंड 3, एंड देन विल स्टार्ट द क्वेश्चंस।